हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप लोग का हमारे एक और न्यू वीडियो में। और फ्रेंड्स, आज के वीडियो में मैं बताने वाला हूं कि अगर आप एक फेसबुक यूज़र हो और जब भी आप अपने फेसबुक को ओपन करते हो और कोई भी वीडियो प्ले करते हो या ऑटोमेटिकली प्ले हो जाता है, लेकिन उसका साउंड नहीं बजता है, यानी बिना साउंड के ही वीडियो बस चलने लगती है, तो कैसे आप उस प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हो। तो अभी तक आप लोग हमारे चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, कमेंट और शेयर करना नहीं भूलें। तो इसके लिए आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको अपने फेसबुक ऐप को ओपन कर लेना है। देखिए, जैसे मैं अपने फेसबुक ऐप को यहाँ से ओपन करता हूँ तो देख सकते हैं यहाँ से नीचे एक वीडियो यहाँ से शो हो रहा है, लेकिन आप देख सकते हो कि इसका साउंड नहीं आ रहा है। यानी यहाँ पे एक देख रहा होगा आपको, साउंड पे यहाँ से कट का सिंबल दिख रहा होगा और यहाँ से बिना साउंड के ये वीडियो चलने लगती है। तो इस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए आपको यहाँ से थोड़ा सा ऊपर आना है। ऊपर आने के बाद प्रोफाइल के देखिए राइट साइड में आपको थ्री लाइनिंग का ऑप्शन दिखेगा और आपके प्रोफाइल फोटो भी उस पर दिखेगा। तो आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ से आपको ऊपर में राइट साइड में देखिए यहाँ से एक सेटिंग का लोगो दिखेगा। तो आपको सेटिंग्स वाले लोगो पे क्लिक करना है। उस पर क्लिक करने के बाद थोड़ा सा नीचे आना है आपको। देखिए, नीचे आओगे तो आपको यहाँ से एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा मीडिया का। तो आपको मीडिया वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। देखिए, मीडिया वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद थोड़ा सा आपको नीचे आना है और नीचे आने के बाद यहाँ से एक ऑप्शन दिखेगा वीडियो स्टार्ट विथ साउंड का। ये देख सकते हैं मेरे फ़ोन में पहले से ही ऑफ है, यानी डिसेबल है। तो ये देखिए, जब भी आपका वीडियो स्टार्ट होगा तो यहाँ से उसमें साउंड नहीं आएगा। यहाँ से इसको आपको इनेबल कर लेना है। जैसे इनेबल करोगे तो देखिए यहाँ से ऑटोमेटिकली यहाँ से साउंड आना स्टार्ट हो जाएगा। देखिए, मैं फेसबुक को कट करके और एक बार यहाँ से फिर से ओपन करता हूँ। अब यहाँ से आप जो भी वीडियो चलाओगे, देखिए वीडियो तो अभी नहीं आ रहा है मेरे फीड में, नहीं तो मैं चला करके यहाँ से दिखा दूंगा। देखिए, यहाँ से आप साउंड ये आना स्टार्ट हो चुका है। तो फ्रेंड्स, ऐसे करके आप इस प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हो। चलिए, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट में ज़रूर बताएं और ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।